Good morning, students. In today's video, we will discuss the concept of measurement of risk. For this topic, you may refer the book of Y.P. Singh. In our previous video, we have discussed what is the concept of risk. And in today's topic, we will see that what are the methods of measurement of risk. There are basically two methods of measurement of risk. First one is standard deviation method and second one is coefficient of variation method. In our present video, we will discuss the standard deviation method. आप लोगों ने standard deviation method अपने statistics में पढ़ा होगा, उसी को थोड़ा सा base बनाते हुए हम यहाँ पर पढ़ेंगे कि investment के लिए कैसे investor decide करता है कि investment opportunity में कितना risk involved है या नहीं है. So standard deviation method के according, the investor follows the following steps for the calculation of risk involved in a particular investment option. The very first step says that calculate the average rate of return, जो कि हमने अपने return वाले video में भी discuss किया था कि हम individual security का return different time periods के लिए calculate करते हुए उनका average return हम find out करते हैं. Next step में हम deviation find out करते हैं, यानी कि difference find out करते हैं individual investment की particular time period की value का average return से difference हम find out करते हैं. पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है. नेक्स्ट स्टेप में इन डिफरेंसेस का डिविजन का स्केयर किया जाता है, जो कि हमें प्रीवियस स्टेप में वैल्यूज मिली थी, इन्हें हम नेक्स्ट स्टेप में स्केयर कर देते हैं. इससे हमें जो वैल्यू मिलती है तो नेक्स्ट स्टेप में जाके इसे हम नंबर ऑफ ईयर्स से डिवाइड कर देते हैं. इससे हमें वेरियंस की वैल्यू मिलती है, जिसे हम स्टैंडर्ड डिविजन स्केयर भी बोलते हैं. तो स्टैंडर्ड डिविजन स्केयर की वैल्यू भी हमारे पास है, तो यदि हम इसका स्क्वायर रूट करेंगे तो हमें वैल्यू ऑफ वेरिएंस से स्टैंडर्ड डिविजन की वैल्यू मिल जाएगी. और लास्ट स्टेप में हम इंटरप्रिटेशन करते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि जिस सिक्योरिटी का स्टैंडर्ड डिविजन जितना हाई होगा उसका रिस्क भी उतना ही हायर होगा. तो इन्वेस्टर इन स्टेप्स को फॉलो करते हुए डिफरेंट सिक्योरिटीज, डिफरेंट इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस को एनालाइज करता है कि जिसका स्टैंडर्ड डिविजन हायर होता है उससे मिलने वाला रिस्क जो है वो भी हायर होता है. इसी स्टेप को ध्यान में रखते हुए नाउ विल टेक वन एग्जांपल टू डिस्कस द मेजरमेंट ऑफ रिस्क विद द हेल्प ऑफ स्टैंडर्ड डिविजन मेथड. इन दिस टेबल यू कैन सी दैट वी आर गिवन विद द इंफॉर्मेशन लाइक एन इन्वेस्टर मेक्स एन इन्वेस्टमेंट फॉर लेट अस से 6 years. Now, average market price is given in these terms. Then we are given with dividend per share in these terms. Now we have calculated the rate of return with the help of the formula which we have discussed earlier also. That is to say, value of return will be calculated for individual time period with the help of the formula maturity value minus value in the beginning plus dividend divided by value in the beginning. यही फॉर्मूला जो कि हम बिगिनिंग से डिस्कस करते आ रहे हैं फॉर द कैलकुलेशन ऑफ वैल्यू ऑफ रिटर्न. सो इन दिस एग्जांपल वी विल कैलकुलेट द रेट ऑफ रिटर्न फॉर पर्टिकुलर ईयर. इन द फर्स्ट ईयर द वैल्यू हैज बीन कैप्ट एज निल बिकॉज इन दिस क्वेश्चन इन दिस एग्जांपल इनिशियल इन्वेस्टमेंट इज नॉट गिवन. फॉर द सेकेंड ईयर द रिटर्न इज कैलकुलेटेड एज बाय पुटिंग द वैल्यूज इन दिस फॉर्मूला. मैच्योरिटी वैल्यू इज 42, value in the beginning is 35, dividend is 5 and value in the beginning is 35, we get the value 34.29%. For the next year, the value changes, maturity value is 44, value in the beginning is 42, dividend is 10 and value in the beginning is 42. So by substituting the values in this formula, we will get individual return for different time periods. These values we add up, we get the total return, and from this value, we get the average return as mentioned in the step 1. So this particular column represents the value of step 1. That is the average rate of return हम इसे find out कर रहे हैं. Total of return लेंगे और इसे number of years से divide करेंगे. Number of years यहाँ पर हम 5 लेंगे क्योंकि हमने rate of return 5 years के लिए भी calculate किया है. हमारा average return आ रहा है 34.36%. Now in the next step, जैसा कि आपको step B में बताया था, हम deviation या difference find out करेंगे. तो इसके लिए हम क्या करेंगे?
value we get is -0.07%. Similarly, for the second year, 40.48% -34.36%. Value we get is 6.12%. Similarly, हमने सारी values find out करेंगे. इसमें हमने क्या किया है? ये जो हमारी value आई थी, इसमें से हमने average return को minus कर दिया है. तो हमारे पास deviation आगे जैसे कि हमने step B में कहा था, कि हमारा step B. Step C में हम क्या करेंगे? ये जो हमारे पास deviation आई हैं, इनको हम square कर रहे हैं. Square आपको पता है? इस value को इसी value से multiply कर देंगे. इसको square कर देंगे. तो हमारे पास ये values आ जाएंगी. इन values को हमने 100 से भी divide कर दिया है in order to get this value. So we have these squares of deviations. इतना हम टोटल करेंगे जैसा कि हमने स्टेप सी में कहा था. इसको टोटल करने के बाद इसको फिर से नंबर ऑफ ईयर से डिवाइड करेंगे जिससे हमें वेरिएंस की वैल्यू मिल जाएगी जो कि हमारी आएगी 0.434345%. तो दिस इज द वैल्यू ऑफ द वेरिएंस. वैल्यू ऑफ वेरिएंस से हमें स्टैंडर्ड डेविएशन की फाइंड आउट करना है. नेक्स्ट स्टेप के अकॉर्डिंग तो हम क्या करेंगे? इस वैल्यू का वेरिएंस का स्क्वायर रूट ले लेंगे. स्क्वायर रूट और जिन सिक्योरिटीज में स्टैंडर्ड डेविएशन हायर होता है उससे हायर रिस्क इन्वॉल्व होता है. सो दिस इज द वे बाय द वे ऑफ व्हिच वी कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन टू नो द रिस्क इन्वॉल्व इन अ पर्टिकुलर सिक्योरिटी. थैंक यू.